नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का एक बार फिर से हमारे स्वास्थ्य समाधान चैनल में स्वागत है। दोस्तों, चूँकि सर्दियों का मौसम प्रारंभ हो गया है और हर किसी को लगभग खांसी की दिक्कत बहुत ज़्यादा हो रही है, इसलिए मैं इस वीडियो में एक ऐसा होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन बताऊंगा जिसके सेवन से आप अपनी खांसी को बहुत ही जल्दी दूर कर सकेंगे। तो अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और वीडियो को लाइक करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए दोस्तों, ज़्यादा समय बर्बाद न करते हुए मैं आप लोगों को उस फार्मूले के बारे में बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों, हमें होम्योपैथिक मेडिकल शॉप से अंबारा जी क्यू और इपिकाक क्यू, फिर उसके बाद एकोनाइट क्यू और दोस्तों जिंजबर ऑफिसिनेलस क्यू। अगली मेडिसिन लानी है साथियों ड्रोसेरा क्यू। तो ये दोस्तों सारी दवाइयाँ आपको होम्योपैथिक मेडिकल शॉप पे मिल जाएंगी। तो इनकी 30-30 ml की पैकिंग आती हैं, आप चाहें तो ले सकते हैं। और इन पांचों दवाओं को एक कांच की खाली शीशी में भर के बराबर बराबर मात्रा में तैयार कर लें। इसके बाद दोस्तों किसी भी प्रकार की खांसी होने पर इस कॉम्बिनेशन की 15 से 20 बूंद दवा आधे कप गुनगुने पानी में मिलाकर चाय के तरीके से दोस्तों आपको पीनी है और इसको दिन में 3 से 4 बार आप यूज कर सकते हैं। अगर ज़्यादा खांसी आ रही हो तो पहले इसको 2 से 3 घंटे पर भी यूज कर सकते हैं दोस्तों, और खांसी कम होने पर इसको दिन में 3 बार कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों खांसी का होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन, जिसकी मदद से आप अपना घर ही पे रह के इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और वीडियो को लाइक कर मुझे मोटिवेट करें, जिससे मैं ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो आप लोगों को बना के उपलब्ध करवाता रहूं। और दोस्तों ये मेरी कोई आप लोगों को पर्सनल रिकमेंडेशन नहीं है। कृपया किसी भी मेडिसिन का सेवन करने से पहले आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं या उसकी देख रेख में दवा का सेवन करें। धन्यवाद साथियों।